सिंपल फूड्स को स्वागत है। मेरे सिंपल फूड चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए सब्सक्राइब बटन को प्रेस कीजिए और नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन को क्लिक कीजिए। आज हम सिंपल फूड्स में बनाएंगे चिकन तहरी। इसे कैसे बनाते हैं आज हम देखेंगे। इसके लिए हम लेंगे कटी हुई प्याज, कटे हुए टमाटर, हरी मिर्च, कड़ी पत्ता, अदरक लहसुन पेस्ट, दालचीनी, इलायची, लौंग, शाजीरा, नींबू का जूस, पुदीना, धनिया पत्ता कटी हुई। फर्स्ट हम पैन रख लेंगे, इसमें ऑयल डाल देंगे। ऑयल गर्म होने के बाद हम इसमें मसाले डाल देंगे। शाजीरा, सब सूखे मसाले, लौंग, इलायची, इसको थोड़ी देर फ्राई कर देंगे। इसमें डाल देंगे ये कटी हुई प्याज, प्याज गोल्डन ब्राउन आने तक इसको फ्राई कर देंगे हम। इसको चलाते हुए फ्राई कर देंगे। देखो ये कलर चेंज होने लगे ही, हमको प्याज गोल्डन ब्राउन होना चाहिए। प्याज गोल्डन ब्राउन हो गए ही, अब इसमें हम अदरक लहसुन पेस्ट ऐड कर देंगे। इसको फ्राई कर देंगे। अब इसमें हम ऐड कर देंगे हल्दी पाउडर, इसको मिक्स कर देंगे। अब ऐड कर देंगे ये कटे हुए टमाटर, थोड़े से कड़ी पत्ता डाल देंगे, थोड़ी बचा के रख लेंगे। इसको ढक के रख देंगे ताकि टमाटर अच्छा सा पक सके। अब देख सकते हैं टमाटर अच्छा सा पक गया है। इसमें ऐड कर देंगे लाल मिर्ची पाउडर, इसको मिक्स कर देंगे। इसमें थोड़ा सा नमक डाल देंगे स्वाद अनुसार। इसमें ऐड कर देंगे ये चिकन, अच्छा सा मिक्स कर देंगे। इसमें ऐड कर देंगे हम ये दही,
इसको अच्छा सा मिक्स कर देंगे दही ऐड करने के बाद। इसको ढक के पका लेंगे हम चिकन को। बीच में एक बार मिक्स करके चलाते रहेंगे। चिकन पक गया है। इसमें थोड़ी सी कड़ी पत्ता डाल देंगे। अब ऐड कर देंगे पानी। इसको अच्छा सा मिक्स कर देंगे। इसको ढक के पकाएंगे। ये पानी अच्छा सा पकने लगा है। अब इसमें हम ये पुदीना धनिया पत्ता डाल देंगे, हरी मिर्च। इसको अच्छा सा मिक्स कर देंगे। अब थोड़ा सा नमक ऐड कर देंगे। फर्स्ट हम नमक चिकन के लिए डाले ही, अब चावल के लिए थोड़ा नमक डालेंगे। आप नमक देख के डाल लीजिए। अब ये भिगो के रखे हुए चावल को डाल देंगे। इसको अच्छा सा मिक्स कर देंगे। इसको ढक के पका लेंगे। आप बीच में एक बार चलाएंगे। इसमें ये नींबू का जूस डाल देंगे। इसको मिक्स कर देंगे। कुछ चावल में पानी कम हो गया है। इसको दम को दे देंगे। आप कोई भी क्लॉथ डाल के इसी तरह ढक के गैस को सिम कर देंगे। भाप आने लगी है। 10 से 15 मिनट के बाद इसको निकाल के एक बार चलाएंगे। पूरा ऊपर नीचे कर देंगे चावल को। देख सकते हैं चावल अच्छा सा पक गए हैं। इसको ढक के रख देंगे। 5 मिनट के बाद हम ये चिकन तहरी को निकाल लेंगे प्लेट में। बन गई है हमारी चिकन तहरी। इसी तरह आप भी घर पे बनाइए। बना के वीडियो को कमेंट ज़रूर कीजिए। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करिए, शेयर करिए। अब तक आप सब्सक्राइब नहीं किया हो तो ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। Thank you for watching.